किसान परेड वास्ते सारे पब्बा भार ने और वड्डी गिनती विच ट्रैक्टर आ जिहड़े दिल्ली वल कूच कर रहे ने ते किसानां ने भी अपनी रणनीति घड़ ली है ट्रैक्टर मार्च की जिहड़ी है किसान परेड की रूपरेखा की होवेगी इह सारे बारे असीं गलबात करांगे साडे नाल किसान आगू ने किसान आगू अमरजीत सिंह ते जंगबीर सिंह साडे नाल खड़े ने उन्हां तों जाणदे आं पहलां रूट की है सब तों पहलां रूट जरूर सांझा कीता जावे तां कि जिहड़े ट्रैक्टरां की वड्डी गिनती आ रही है उह सही दिशा वल नूं पासे नूं जावे। देखो 26 तरीक नूं सवेरे 10 बजे इसे ही रोड तो स्टेज के पिछले बन्नो मार्च जिहड़ा शुरू होवेगा बैरीकेड्स चुके जाएंगे सुरक्षित पुलिसां नूं लंघा देवेगी और इत्थों अगे जाके ट्रांसपोर्ट नगर तो टर्न करके शाहबाद बादली रेलवे स्टेशन ते बादली स्टेशन तो अगले बन्ने जिहड़ा आ उह KMP दे उत्ते जाके रल के ਤਾਂ ਉੱਥੋਂ ਦੁਬਾਰਾ ਰਾਈ ਪਿੰਡ ਜਿਹੜਾ ਜਿੱਥੋਂ ਇਹ ਸਾਰਾ KMP ਥੱਲੇ ਡਾਊਨ ਆਉਂਦਾ ਕੁੰਡਲੀ ਨੂੰ ਆਉਂਦਾ ਉੱਥੇ ਆਣ ਕੇ ਸਮਾਪਤੀ ਹੋਏਗੀ ਔਰ ਇਹ ਰੂਟ ਸਾਡਾ ਜਿਹੜਾ ਉਸ ਦਿਨ ਹੋਏਗਾ। ਤਕਰੀਬਨ 100 ਕਿਲੋਮੀਟਰ ਦਾ ਰੂਟ ਤੁਸੀਂ ਵੀ ਦੱਸਿਆ ਪਹਿਲਾਂ ਪ੍ਰੈਸ ਕਾਨਫਰੰਸ ਕਰਦੇ ਆ ਵੀ 100 ਕਿਲੋਮੀਟਰ ਦੇ ਰੂਟ ਤੇ ਟਰੈਕਟਰਾਂ ਦੀ ਗਿਣਤੀ ਬਹੁਤ ਜ਼ਿਆਦਾ ਤਾਂ ਫਿਰ ਇਹ 26 ਦੀ ਪਰੇਡ ਤਾਂ ਨਹੀਂ ਰਹੂਗੀ ਤਾਂ ਅੱਗੇ ਵੀ ਜਾ ਸਕਦੀ ਆ ਅੱਗੇ ਜਾਣ ਦੀ ਗੱਲ ਤਾਂ ਇਹ ਹੈ ਕਿ ਜਦੋਂ ਇਹ ਗਿਣਤੀ ਇੰਨੀ ਹੈ ਸਾਡੇ ਕੋਲ ਇਹ ਰੂਟ ਜਿਹੜਾ ਆ ਇਹ ਅਸੀਂ 5 ਥਾਵਾਂ ਤੇ ਕਰ ਰਹੇ ਹਾਂ ਅੱਗੇ ਜਾਣ ਵਾਲੀ ਗੱਲ ਤੇ ਤਾਂ ਹੋਵੇ ਕਿ ਜੇ ਅਸੀਂ ਅੱਗੇ ਜਾ ਕੇ ਕੋਈ ਪ੍ਰਾਪਤੀ ਸਾਡੀ ਵੱਡੀ ਹੁੰਦੀ ਹੋਵੇ ਜੇ ਤਾਂ ਸਿਰਫ ਅੱਗੇ ਜਾ ਕੇ ਹੀ ਇਸ ਤੋਂ ਅੱਗੇ ਕੋਈ ਸਵਾਲ ਉੱਠਦਾ ਕਿ ਤੂੰ ਅੱਗੇ ਕਿੱਥੇ ਫਿਰ ਬਿੱਲ ਜਿਹੜੇ ਕਾਨੂੰਨ ਰੱਦ ਹੋ ਜਾਣਗੇ ਅੱਗੇ ਜਾ ਕੇ ਤੁਸੀਂ ਇਸ ਜਿੱਤ ਨੂੰ ਕਿਉਂ ਨਹੀਂ ਦੇਖ ਰਹੇ ਕਿ ਜਦੋਂ ਤੁਹਾਡੀ ਇਸ ਜਗ੍ਹਾ ਦੇ ਉੱਤੇ ਤੁਹਾਨੂੰ ਡੱਕਿਆ ਗਿਆ ਥਾਂ ਥਾਂ ਤੇ ਖੱਡੇ ਪੱਟੇ ਗਏ ਤੁਸੀਂ ਬੈਰੀਕੇਡ ਤੋੜ ਕੇ ਇੱਥੇ ਆਏ ਤੇ ਅੱਜ ਉਹੀ ਪੁਲਿਸ ਤੁਹਾਨੂੰ ਸੁਰੱਖਿਅਤ ਲੰਘਾ ਦੇ ਰਹੀ ਹੈ ਜਿਹੜਾ ਗਣਤੰਤਰਤਾ ਦਿਵਸ ਤੇ ਸਰਕਾਰ ਵੱਲੋਂ ਪਰੇਡ ਕੀਤੀ ਜਾਣੀ ਹੈ ਉਹ ਕੁਝ ਘੰਟਿਆਂ ਦੀ ਹੈ ਤੇ ਤੁਹਾਡੀ ਜਿਹੜੀ ਪਰੇਡ ਹੈ ਸੀਮਤ ਹੈ ਤੁਹਾਨੂੰ 5 ਥਾਵਾਂ ਤੇ ਤੁਸੀਂ ਜਾਣਦੇ ਹੋ ਮੀਡੀਆ ਜਾਣਦਾ ਹੈ ਦੇਸ਼ ਦੇ ਨਾਗਰਿਕ ਜਾਣਦੇ ਆ ਨੌਜਵਾਨ ਬੱਚੇ ਤੱਕ ਜਾਣਦੇ ਆ ਕਿ ਇਸ ਦਿਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਦਫਾ 144 ਲੱਗੀ ਹੁੰਦੀ ਹੈ ਪੱਤਾ ਨਹੀਂ ਹਿੱਲ ਸਕਦਾ ਇੱਥੇ ਤੇ ਤੁਸੀਂ ਲੱਖਾਂ ਟਰੈਕਟਰ ਲੈ ਕੇ ਦਿੱਲੀ ਦੀਆਂ ਸੜਕਾਂ ਤੇ ਮਾਰਚ ਕਰੋ ਉਹ ਵੀ 5 ਥਾਵਾਂ ਤੇ ਇਹ ਤੁਹਾਡੀ ਘੱਟ ਜੇਦਾ ਹੈ किसान परेड नूं लैके वार वार सवाल पहलां अफवाहां भी काफ़ी तरह दियां उठ के आ रही सी उन्हां तों बचण लई वार वार किसान आगू वल्लों जवाब भी दित्ते गए पर हुण किसान परेड दी तुसीं दस्सिया रूट तां दस दित्ता उहदी रूपरेखा की होवेगी झाकियां दा भी प्रबंध कहिंदे कीता गया ट्रैक्टरां दी गिनती किहड़ी लाइन इक लाइन च जाणगे जां पूरी सड़क ही मन लैणगे GT रोड इह सारी रूपरेखा की होवेगी इह जरूर दस्सिओ। देखो रूपरेखा इह है कि जिथे ते साडे कोल नैशनल हाईवे आ ਉੱਥੇ ਤਾਂ 3 ਲਾਈਨਾਂ ਵੀ ਬਣ ਸਕਦੀਆਂ ਪਰ ਜਦੋਂ ਅਸੀਂ ਸ਼ਹਿਰ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜਾਵਾਂਗੇ 40 ਤੋਂ 45 ਕਿਲੋਮੀਟਰ 35-40 ਕਿਲੋਮੀਟਰ ਜਿਹੜਾ ਆਬਾਦੀ ਵਾਲਾ ਏਰੀਆ ਕੁਝ ਸ਼ਹਿਰੀ ਹੈ ਕੁਝ ਪਿੰਡੂ ਹੈ ਉਹਦੇ ਵਿੱਚ ਜਾ ਕੇ ਕਿਤੇ ਸੜਕ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦੀ ਛੋਟੀ ਆ ਜਾਂਦੀ ਹੈ ਕਿ ਉੱਥੇ ਸਿੰਗਲ ਟਰੈਕਟਰ ਚੱਲ ਸਕਦਾ ਹੈ ਕਿਸ ਕਿਸੇ ਜਗ੍ਹਾ 'ਤੇ 2 ਲਾਈਨਾਂ ਚੱਲ ਸਕਦੀਆਂ ਉਹ ਸਮੇਂ-ਸਮੇਂ ਤਬਦੀਲ ਹੁੰਦਾ ਰਹੇਗਾ। ਬਾਕੀ ਗੱਲ ਰਹੀ ਝਾਕੀਆਂ ਦੀ ਝਾਕੀਆਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਬਾਬਾ ਬੰਦਾ ਸਿੰਘ ਬਹਾਦਰ ਅਤੇ ਬਾਬਾ ਦੀਪ ਸਿੰਘ ਜੀ ਦੀਆਂ ਝਾਕੀਆਂ ਦਿਖਾਈਆਂ ਜਾਣਗੀਆਂ ਔਰ ਉਹਨਾਂ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਗੁਰੂ ਨਾਨਕ ਸਾਹਿਬ ਦੀ ਤਸਵੀਰ ਜਿਹੜੀ ਖੇਤਾਂ 'ਚ ਹਲ ਵਾਹੁੰਦਿਆਂ ਜਿਹੜੀ ਕਿ ਅਲੋਪ ਹੋ ਗਈ ਕਿਰਤ ਕਰਦਿਆਂ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੇ ਕਿਰਤ ਕਰਨ ਦਾ ਖੇਤੀ ਨੂੰ ਉੱਤਮ ਦੱਸ ਕੇ ਨਖਿੱਧ ਜਿਹੜਾ ਆ ਉਹ ਚੱਕਰੀ ਦੱਸੀ ਉੱਤਮ ਜਿਹੜੀ ਖੇਤੀ ਦੱਸ ਕੇ ਅਤੇ ਉਹਨੂੰ ਇਹ ਦਰਸਾਉਂਦੀਆਂ ਝਾਕੀਆਂ ਹੁਣ ਤੱਕ ਹੋਏ ਕਿਸਾਨਾਂ ਦੀ ਹਾਲਤ ਦੀ ਜ਼ਿੰਮੇਵਾਰੀ ਸਰਕਾਰਾਂ ਦੀਆਂ ਝਾਕੀਆਂ ਕਿਹਨਾਂ ਕਿਹਨਾਂ ਕਾਰਪੋਰੇਟ ਘਰਾਣਿਆਂ ਦੇ ਕਿਹਨਾਂ ਰਾਜਨੀਤਿਕ ਲੋਕਾਂ ਨੇ ਇਸ ਕਿਸਾਨੀ ਨੂੰ ਇਸ ਹਾਲਤ ਵਿੱਚ ਲੈ ਕੇ ਉਹਨਾਂ ਦੀਆਂ ਝਾਕੀਆਂ ਅਤੇ ਵੱਖ ਵੱਖ ਹੁਣ ਤੱਕ ਹੋਏ ਮੋਰਚਿਆਂ ਦੀਆਂ ਜਿਹੜੇ ਹੁਣ ਤੱਕ ਲੜੇ ਗਏ ਸਰਕਾਰਾਂ ਦੇ ਖਿਲਾਫ ਉਹਨਾਂ ਦੀਆਂ ਝਾਕੀਆਂ ਜਿਹੜਾ ਪਗੜੀ ਸੰਭਾਲ ਜੱਟਾ ਸੀ ਲਹਿਰ ਚੱਲੀ ਸੀ ਚਾਚਾ ਅਜੀਤ ਸਿੰਘ ਹੋਣਾ ਚਲਾਈ ਸੀ 9 ਮਹੀਨੇ ਚੱਲੀ ਸੀ ਉਹ ਕਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਚੱਲੀ ਅਤੇ ਹੁਣ ਤੱਕ ਸਾਡਾ ਸੰਘਰਸ਼ ਇਸ ਜਗ੍ਹਾ ਤੱਕ ਕਿਵੇਂ ਆਇਆ ਉਹਦੀਆਂ ਝਾਕੀਆਂ ਦਿਖਾਈਆਂ ਜਾਣਗੀਆਂ ਔਰ ਇਹਨਾਂ ਝਾਕੀਆਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਹਰ ਉਹ ਪਹਿਲੂ ਦਿਖਾਇਆ ਜਾਏਗਾ। ਹਾਂ ਇੱਕ ਗੱਲ ਹੋਰ ਜਿਹੜੇ ਹੁਣ ਤੱਕ ਸ਼ਹੀਦ ਹੋਏ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਇੱਕ ਬਕਾਇਦਾ ਉਹ ਗੈਲਰੀ ਬਣੇਗੀ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਦੀਆਂ ਤਸਵੀਰਾਂ ਲਾਈਆਂ ਜਾਣਗੀਆਂ ਅਤੇ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਪਰਿਵਾਰਾਂ ਤੱਕ ਵੀ ਪਹੁੰਚ ਕੀਤੀ ਗਈ ਕਿ ਉਹ ਵੀ ਉਸ ਦਿਨ ਇਸ ਪਰੇਡ ਵਿੱਚ ਸ਼ਾਮਲ ਹੋਣ ਉਹ ਵੀ ਬਕਾਇਦਾ ਲੋਕਾਂ ਦੇ ਰੂਬਰੂ ਹੋਣ ਕਿਉਂਕਿ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਆਪਣੇ ਪਰਿਵਾਰਕ ਮੈਂਬਰ ਗਵਾਏ ਪਿਓ ਨੇ ਪੁੱਤ ਗਵਾਇਆ ਪੁੱਤ ਨੇ ਪਿਓ ਗਵਾਇਆ ਔਰਤ ਨੇ ਆਪਣੇ ਸਿਰ ਦਾ ਸਾਈਂ ਗਵਾਇਆ ਧੀ ਨੇ ਬਾਪ ਅਤੇ ਭਰਾ ਗਵਾਇਆ ਉਹ ਸਾਰੇ ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਅੱਜ ਦੁਨੀਆ ਦੇ ਸਾਹਮਣੇ ਇਸ ਸਰਕਾਰ ਦੀ ਨਲਾਇਕੀ
सरकार ने सानू सड़कां ते बैठण लई मजबूर किया, उह लोकां सामने पेश करांगे झाकियां द्वारा। किसान परेड नूं लै के लगातार गलबात चल रही है और चर्चा यह है कि रूपरेखा की होवे, उह सब कुछ सामने रख दिता किसानां ने। जंगवीर जी, मेरा तुहाडे तों सवाल यह है कि अनुशासन बहुत जरूरी हो जाता है, क्योंकि वार वार कहा जा रहा है कि साडी शांतमई परेड आ, शांतमई परेड नूं रखण वास्ते अनुशासन बहुत अहम हुंदा ते मुढ़ली गल हुंदी है। अनुशासन रखण दे लई जिहड़े वलंटियरां दा प्रबंध किया गया, उहनां दी कोई खास कोई कोड ड्रेस है जां उहनां नूं प्रबंध करन दे लई की कुछ रूपरेखा तैयार की गई, वलंटियर किवें सेवा निभाउणगे? देखो जी, हरेक जथेबंदियों तो वलंटियर ले लए गए हैं और 3,000 के करीब साढ़े को वलंटियर आ, उन्होंने स्पैशल ड्रेसा दित्तियां जाणगियां और बैच लगाए जाणगे संयुक्त किसान मोर्चे दे, और बिल्कुल बकायदा जिस तरह साड़ी ये झाकियां जाणगियां, साड़ी ये परेड जाएगी, वो नाल नाल साडे जिहड़े वलंटियर जाऊंगे, बिल्कुल सुरक्षा जिहड़ी आ साडे आप दे वलंटियर करनगे, और सारे जिन्ने भी ट्रैक्टरां ते साडे किसान बैठे आ और उन्होंने भी पूरा कुछ समझा दिता गया है इस परेड बारे, इन्हां शरारती अंसरां बारे, और खुद खुद वह आप सामने रखिया कि इस तरह परेड करनी है। देखो, कोई खास हदायतां नहीं हैगियां, कोई लिमिटेड टाइम नहीं हैगा, क्योंकि लखां दी गिणती दे विच किसान ट्रैक्टर लैके पहुँच गए आ। हुण 26 जनवरी नूं जिहड़ी आ गणतंत्र दिवस ते जिहड़ी असीं परेड करनी आ, असीं ठीक 10 बजे इत्थों तुरना आ, और एडे लंबिया जिहड़े जिन्ने भी ट्रैक्टर आ एड्डी लंबी परेड होनी आ, इह तां जेकर असीं इत्थों अज तुरीए ते 500 किलोमीटर दे करीब जिहड़ी इह लंबी परेड हो सकदी आ साडी, जो सानूं अनुमान आ, और इनू असी किस तरह ना करना वो असी आप मैनेज करना, उन्होंने दस दिता गया, प्रशासन भी दस दिता गया कि एक दिन तो वध समा भी लग सकता, करीब 70 घंटिया जिहड़ा करीब आ समा लग सकता आ, कोई इहदे विच बंदिश नहीं गी और ये बिल्कुल प्रवानगी आ, बकायदा तौर ते जिहड़ा उन्होंने गलबात हो चुकी आ, और बिल्कुल जिहड़े उन्होंने बैरीगेट लाए सी कल हटा दिते जाणगे, और तरतीब वाइज जिहड़ा ये काम होगा। बैरीगेट हटाउण वाली गल ते भी पुलिस आप हटाऊगी जां किसान जदों अगे नूं वधणगे आप हटाउणगे? बिल्कुल जी, जिहड़ी आ प्रशासन जिहड़ा आ पुलिस आ जिहड़ी आ उह आपूं हटाऊगी उहनां नूं, ना कि जिहड़ा आ किसान हटाऊगे, क्योंकि असीं इत्थे कोई फसाद नहीं करना, कोई दंगे नहीं करने, असीं बिल्कुल शांतमई जिहड़ी इह परेड करनी आ, और इहदे नाल सानूं प्रशासन दा पूरा सहयोग मिल रिहा, उह इह गल मन गए आ कि असीं इहनां नूं बिल्कुल बकायदा तौर ते इहनां नूं हटावांगे, और तुसीं अपना जिहड़ा आ इह परेड जिहड़ी आ शांतमई कर लो। मेरा एक आखिरी सवाल है थोनू कि इस दे दौरान जदों तुसीं लास्ट अखीरली मीटिंग हुंदी है 11वें दौर दी, उस तो लैके हुण तक दीआं तैयारियां नूं लैके किसान परेड दीआं जिहड़ियां तुसीं तैयारियां विढ़ियां होईआं, उस दे दौरान कोई सरकार वल्लों किसी तरह की कोई चिट्ठी पत्र आया तुहाडे कोल कि गल्लबात लई, क्योंकि परेड गणतंत्र दिहाड़े वाले दिन सरकार यह चाहती है कि वह परेड किसी ना किसी तरीके रोकी जाए, थोनू मीटिंगां विच भी वह दलीलां दिंदे रहे कि तुसीं परेड ना करो, इस नूं लैके कोई चिट्ठी पत्र आया कि साडे नाल गल्लबात करन लई आ जाओ? बिल्कुल नहीं, इदां दा कोई भी उन्हां वल्लों चिट्ठी पत्र नहीं आया, ना हाले तक गल करन दा समां ही आ, क्योंकि जिहड़ा परेड असीं करनी आ किसानां वल्लों परेड होणी आ बहुत वड्डे पद्धर ते जिहड़ी इह परेड और विलक्खण तरीके दे नाल इह परेड होणी आ, हुण समां ही है नहीं किसान जथेबंदियां तों, इह हुण 26 तरीक तों बाद दे विच ही जिहड़ा इह जो भी होऊगा, जे कोई गल्लबात करन दा कोई सद्दा पत्र आउंदा 26 तरीक तों बाद ही गल्लबात कीती जाऊगी, 26 तरीक तों उरे जिहड़ा आ कोई गल्लबात नहीं कीती जाऊगी, पूरे जिहड़े प्रबंध आ हो चुके आ, और थां थां ते जिन्ने भी साडे गुरद्वारा साहिब दे उहनां दे नाल लंगरां दा जिहड़ा प्रबंध दी गलबात भी हो गई आ, और जो भी असीं साडियां एंबूलेंसां आ वह भी नाल जाणगियां, फायर ब्रिगेड दीआं गड्डियां नाल जाणगियां, मतलब हरेक सहूलत दे पक्खों असीं जिहड़ा आ प्रबंध एक दिन दे विच कल दे दिन दे विच कर लै जाणगे, और बड़ी ही शांतमई ढंग दे नाल जिहड़ी परेड कीती जाऊगी। बहुत शुक्रिया, धन्यवाद। तां इह सन साडे नाल किसान आगू जिन्हां ने दस्सिया, क्योंकि इह किसान आगू उह ने जिहड़े अपने अखी रूट देख के आए ने किहड़ी जगह ते किवें रुकणा है और किस तरह चलना है, इन्हां ने अपनी अखी देखिया सी, उन्हां किसान आगुआं दे नाल गलबात कीती है, ते सानू उम्मीद है कि किसान परेड की जिस तरह की तैयारी की गई है उसनू लै के एक कामयाब भी जरूर होवेगी, और किसान परेड वाले दिन जिस तरह का रूपरेखा तैयार कर ली गई है इसनू लै के काफ़ी चर्चा है, और गणतंत्र दिहाड़े वाले दिन पहली बार होने जा रहा है कि वड्डी गिनती च ट्रैक्टर मार्च कढ़िया जाएगा। कैमरामैन सुखी दे नाल संदीप लादूका, प्रो पंजाब टीवी, सिंघू बॉर्डर, दिल्ली।